Assalamualaikum everyone. This video is in regards to the flood situation right now in Pakistan. आज फैसल कुरैशी सर ने एक वीडियो पोस्ट की जिसमें उन्होंने मेंशन किया कि जो टेंट साढ़े 8,500 रुपए के होते थे अब वो 12-13-14,000 रुपए पे पहुंच गए हैं. आई बिलीव टेंट्स टाइप के जो मटेरियल्स होते हैं जिनकी अब ज़रूरत है, इनके प्राइस पॉइंट्स आर विद द डिस्ट्रीब्यूटर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स. तो एन आइडियल सिचुएशन है कि अगर प्राइसेस सब्सिडाइज हो सकें, ताकि अगर एक्स अमाउंट है तो उसमें ज़्यादा चीज़ें पहुंच सकें टूवर्ड फ्लड अफेक्टेड एरियाज़. लेकिन अगर सब्सिडाइज नहीं हो सकें प्राइसेस, तो एटलीस्ट इफ़ डिस्ट्रीब्यूटर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स डोंट हाइक दैम, बिकॉज देयर इज़ an emergency situation at our hands right now. ये वो वक्त नहीं है जहाँ हम पैसे कमाएं एक दूसरे से. ये वो वक्त है जहाँ हम एक दूसरे के काम आए. तो पीपल इन सिटीज़, शहरों में जो लोग हैं, ऑफ कोर्स द ईजीएस्ट वे टू हेल्प इज़ कि आप चैरिटी, यू कैन गिव मनी टू चैरिटीज़, यू कैन डोनेट मनी. जो लोग, there's a लिस्ट सर्कुलेटिंग जिसमें वो सारे मटेरियल्स लिस्टेड हैं जिनकी ज़रूरत अभी पड़ रही है. तो आप वो मटेरियल्स अरेंज करके उन चैरिटीज़ तक पहुंचा सकते हैं जो चीज़ें लेके जा रही हैं टूवर्ड फ्लड अफेक्टेड एरियाज़. दैट्स ग्रेट. बट ऑफ कोर्स इफ़ दैट इज़ टू डिफ़िकल्ट, फिर डोनेशंस आर द ईजीएस्ट वे. एंड आई थिंक ये एक चीज़ है जो हम सब कर सकते हैं. लेट्स कम टुगेदर एज अ कंट्री एंड गेट ईच अदर आउट ऑफ दिस, बिकॉज ऑलरेडी बहुत डिस्ट्रक्शन हो चुकी है. देयर हैज़ बीन अ लॉट ऑफ लॉस ऑफ लाइफ, ऑफ फाइनेंसेस, ऑफ ऑल काइंड्स ऑफ रिसोर्सेज, एंड लोगों की जानें ख़तरे में हैं. तो just a request to everyone, please do your part, and of course दुआएं.